एक नदी के किनारे एक जामुन के पेड़ पर एक बंदर रहता था। नदी में एक मगरमच्छ रहता था। दोनों में गहरी दोस्ती हो गई। बंदर रोज मगरमच्छ को मीठे जामुन खिलाता था। एक दिन मगरमच्छ ने कुछ जामुन अपनी पत्नी को खिलाए। उसने सोचा, जो रोज इतने मीठे फल खाता है उसका दिल कितना स्वादिष्ट होगा। उसने मगरमच्छ से बंदर का दिल लाने को कहा। मगरमच्छ लालच में आ गया और बंदर को अपनी पीठ पर बिठाकर घर चलने को कहा। नदी के बीच में उसने सारा भेद खोल दिया। चालाक बंदर ने तुरंत कहा, अरे, तुमने पहले क्यों नहीं बताया? मैं तो अपना दिल पेड़ की खोखन में रखता हूँ। चलो वापस पेड़ पर, ताकि मैं तुम्हें अपना दिल दे सकूं। मगरमच्छ मूर्ख बन गया और वापस लौट आया। पेड़ पर पहुंचते ही बंदर कूद कर चढ़ गया और हंसकर बोला, मूर्ख मगरमच्छ, क्या कोई अपना दिल शरीर से अलग रखता है?